A very good evening, one and all present here. First of all, would like to welcome Devdutt sir on behalf of all of us present here. And I need not require to introduce Devdutt sir. We all know that he wrote more than 30 books and 600 columns and is very well known due to epics, Devlok with Devdutt Patnaik and Business Sutra and CNBC. So, won't take much time of yours and request Mr. Sunil Raisoni, Chairman Raisoni Group of Institutions, to please welcome Devdutt Patnaik sir with a memento of Raisoni Group. I request Mr. Mohan Sarvate to please welcome sir on behalf of Chitnavis Center. Mohan Sarvate sir is the director of Chitnavis Center, Nagpur. Today is the seventh session of this knowledge series. In the month of January, SGR Knowledge Foundation started this knowledge series, and we are very fortunate and very lucky to have Devdutt sir today in this session. And the topic of today's session of Devdutt sir is Leadership the Indian Way. Our mythology has many things to teach us in all the perspectives. These things are to be revealed to the normal human being and today's society. An expert scholar like Devdutt sir is the right person to speak on the topic with the stories and logic behind it. I must say that he is a favorite storyteller of this era for all the youth and I guess for all the age groups. I once again thanks Devdutt sir on behalf of all of us and all the fans of yours and would like to hand over the session to you sir, please. Please keep your mobiles on silent mode. Silent, please. And if possible, please write your questions on a piece of paper so that at the end we can collect all the questions and we will take only 5 questions after the session. So if questions are given on paper, so we can give it to Devdutt sir and then accordingly surely, he will give us all the stories and logic behind all your questions. Okay, good evening. So, I'll begin with 2 stories. दो कहानी से शुरुआत करते हैं. एक कहानी बाइबल से है और दूसरी कहानी महाभारत की एक लोक कथा है. तो बाइबल में एक कहानी है. दिस कम्स फ्रॉम द बुक ऑफ एक्सोडस. एक समय था मिस्र देश में, इन इजिप्ट, वहां के लोगों को गुलामी में रखा गया था. दे लिव्ड इन एब्सोल्यूट स्लेवरी. लेकिन एक दिन वहां मसीहा आता है और कहता है कि मैं तुम्हें एक दूसरी दुनिया लेके जाऊंगा जहां पे तुम गुलाम नहीं रहोगे, तुम आजाद होगे. उस दुनिया को हम प्रॉमिस्ड लैंड कहते हैं. इस दुनिया को किसी ने नहीं देखा लेकिन मसीहा कहता है मैं तुम्हें वहां लेके जाऊंगा. समुंदर के पार है, इट इज बियॉन्ड द सी. तुम्हें विश्वास करना है मेरे साथ और मैं जहां लेके जाऊंगा तुम मेरे पीछे पीछे आओ. समुंदर के पार हम जाएंगे. तुम्हें मेरे ऊपर विश्वास करना है, मेरे नियम पालने हैं और मैं जरूर तुम्हें आजाद करूंगा. तो ये कहानी हमें बाइबल से आती है. सो द स्टोरी इज वेरी सिंपल फ्रॉम द बुक ऑफ एक्सोडस. देयर आर स्लेव्स इन इजिप्ट, दे आर लिविंग इन मिजरेबल कंडीशंस अंटिल द प्रॉफिट कम्स अलोंग एंड द प्रॉफिट सेज आई विल टेक यू टू द लैंड ऑफ मिल्क एंड हनी एंड फ्रीडम. आई विल टेक यू टू द प्रॉमिस्ड लैंड. यू मस्ट हैव फेथ इन मी, यू मस्ट फॉलो मी अक्रॉस द सी, अक्रॉस द विल्डरनेस, following the commandments that I share with you and we will have a happy life together. तो ये कहानी को अगर आप देखें तो कहानी का structure कैसा है. मैं यहां से तुम्हें
वहां लेके जाऊंगा. ये एक डेफिनेशन है. दिस इज वन वे ऑफ अंडरस्टैंडिंग अ स्टोरी. दूसरी कहानी, अभी ये कहानी लोक परंपरा से है, महाभारत की है. सो लिखित परंपरा नहीं है, मौखिक है. ये भारतीय पर स्टोरी है जो भारत से निकला है. एंड यू विल सी कहानी कैसे अलग तरीके से बताती है. तो ये दूसरी कहानी ऐसे बता रही है कि महाभारत की युद्ध समाप्त हुआ है. दो महाभारत वॉर इज कम टू एन एंड इन कुरुक्षेत्र. कौरव हारे, पांडव जीते. और जीतने के बाद अर्जुन और भीम के बीच में लड़ाई होती है कि हु इज द ग्रेटेस्ट वॉरियर. सो द वॉर इज ओवर, द कौरवाज आर डिफीटेड, द पांडवाज हैव वन. और भीम और अर्जुन के बीच में लड़ाई है कि हु इज द ग्रेटेस्ट वॉरियर. और इतनी लड़ाई होती है कि दोनों जाते हैं कृष्ण के पास और बोलते हैं आप बताओ हु इज द ग्रेटेस्ट वॉरियर, किसके वजह से हम विजयी प्राप्त हुआ है. तो कृष्ण कहता है मुझे नहीं पता क्योंकि मैं तो रथ पे था, मुझे मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर नहीं था. तो पहाड़ के ऊपर जाओ, कुरुक्षेत्र के बगल में, नेक्स्ट टू कुरुक्षेत्र देयर इज अ माउंटेन, उसके ऊपर एक सर है, देयर इज अ हेड. पेड़ के ऊपर एक सर है, तो पहाड़ के ऊपर एक पेड़ है, पेड़ के ऊपर एक सर है, उसका शरीर नहीं है केवल सर है. उसने युद्ध को पूरी तरीके से देखा है. ही हैज सीन द वर्ल्ड वेरी डिफरेंटली. आस्क हिम, उसे पूछो कि ग्रेटेस्ट वॉरियर कौन है. तो भीम और अर्जुन ऊपर जाते हैं और पूछते हैं कि बताइए कौन ग्रेट है, धनुर्धर अर्जुन या गदाधर भीम. और फिर वो सर कहता है कि आप कौन हो, अर्जुन कौन है, मैंने तो अर्जुन को कभी नहीं देखा, नाम भी नहीं सुना मैंने, भीम नाम भी मैंने नहीं सुना, पांडव का नाम भी नहीं सुना, कौरव का नाम भी नहीं सुना. तो वो लोग बोलते हैं कि पेड़ के ऊपर बैठ के तुमने देखा क्या, इतनी बड़ी युद्ध हुई 18 दिन के लिए, हजारों लाखों के संख्या में लोग मरे, तुमने ये धर्म युद्ध नहीं देखा है. सर नहीं, मैंने युद्ध तो देखा, लेकिन आप जो बोल रहे हो कौरव पांडव भीम अर्जुन, मुझे कुछ समझ में नहीं आया, कुछ नहीं दिखाई देता यहां से. यहां से केवल एक चीज दिखाई देता है, मूर्ख राजा लड़ रहे हैं राज्य के लिए, उनका सर कट रहा है, रक्त गिर रहा है, और भूदेवी उस रक्त को पी रही है. भूदेवी रक्त में विलासिनी बन गई है. She is enjoying the blood of the fallen kings. See the difference in the story. So on one side you have a story of movement from one place to the other. Yahan se wahan tak. Yahan se wahan tak. Gulami se azadi tak. Dusri kahani hai. दुनिया को दृष्टिकोण, अलग दृष्टिकोण, फ्रॉम द फाउंडेशन, फ्रॉम द बेस टू द टॉप. इट्स अ वेरी डिफरेंट वे ऑफ लुकिंग एट द वर्ल्ड. पहले में मसीहा कह रहा है कि मैं तुम्हें सुख दूंगा, दूसरे में सर कह रहा है कि दुनिया बड़ी अलग है, तुम जो सोचते हो वो दुनिया नहीं है. द पर्सपेक्टिव चेंजेस कंप्लीटली, कि तुम्हें जो लग रहा है कि तुम बहुत ही बड़े हो, तुम बड़े हीरो हो, तुम नायक हो, तुम खलनायक हो, एक दूसरे दृष्टिकोण से दुनिया बहुत अलग दिखती है. जब तुम उस दुनिया की प्राप्ति करोगे तब तुम्हें ज्ञान मिलेगा. दैट इज लीडरशिप एंड दिस इज व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड. ये दो कहानी दो परंपराओं से आई है और दोनों लीडरशिप की बात कर रहे हैं बट अलग तरीके से. एक कह रहा है कि जो लीडर होता है वो आपको खुशहाली के तरफ लेके जाएगा, दूसरा कहता है लीडर वो है जो दुनिया को बहुत अलग तरीके से देखता है, उसका दृष्टिकोण बहुत अलग है. दो अलग परंपराएं.
जब हम पढ़ते हैं कॉलेज में तो हमें केवल पहले वाले लीडर के बारे में बताया जाता है. सो एवरीबडी टॉक्स अबाउट लीडर्स हु विल टेक यू टूवर्ड्स अ गुड प्लेस. मैं तुम्हें एक अच्छी दुनिया की तरफ लेके जाऊंगा. दिस इज ए वेरी पर्टिकुलर वे ऑफ लीडरशिप बेस्ड ऑन द बिब्लिकल स्ट्रक्चर. इट इज नॉट बेस्ड ऑन द पुराणिक स्ट्रक्चर. पुराणों में कहानी बहुत अलग तरीके से बताई जाती है और मेरा प्रयास रहा है कि हम भारतीय परंपराओं से जो ज्ञान मिलता है उसे दुनिया के सामने प्रस्तुत करें. कि दुनिया को देखने का तरीका कई होते हैं. इट्स नॉट दैट वन इज बेटर देन द अदर. इट मींस देयर आर डिफरेंट वेज. जो ज्ञान हमारे पास है वो अपूर्ण है. जब तक हम दुनिया को भारतीय ज्ञान प्रस्तुत नहीं करेंगे वो ज्ञान अपूर्ण ही रहेगा. एंड दैट इज द प्रयास. द आइडिया इज नॉट टू से वन इज बेटर देन द अदर. द इंडियन वे इज नॉट बेटर देन द अदर. इट इज अ डिफरेंट वे ऑफ लुकिंग एट द वर्ल्ड. And we are not adequately equipped to understand it. क्योंकि हम पुराणों के बारे में ज्यादा नहीं सोचते. We have not been trained how to see. क्योंकि पुराणों की जो कथाएं हैं ज्यादातर मौखिक हैं. जो लिखित है वो बहुत ही छोटी परंपरा है और मौखिक परंपरा है और यहाँ का बोलने का तरीका मुहावरों से भरा हुआ है. It is full of metaphors. रूपक होते हैं, प्रतीक होते हैं. They use very different ways, magical way of telling stories. कि देखो एक सर बैठा हुआ है पेड़ के ऊपर, पेड़ है पहाड़ के ऊपर. What are they trying to say? कि world looks very differently from different points of view. अगर आप पहाड़ के नीचे खड़े हो दुनिया बहुत अलग दिखती है, पहाड़ के ऊपर खड़े हो तो दुनिया बहुत अलग दिखती है. सच्चाई क्या है? किसका सच्चाई सच है? दृष्टिकोण से. सो जो एक कंपनी में इंटर्न, नया इंटर्न ज्वाइन करता है उसका दृष्टिकोण कुछ और है. जो 10 साल काम कर चुका है उसका दृष्टिकोण कुछ और है. जो 50 साल काम करता है उसका दृष्टिकोण कुछ और है. जो 5 लोगों की कंपनी चलाता है उसका दृष्टिकोण अलग होता है. जो 500 लोगों की कंपनी चलाता है उसका दृष्टिकोण अलग होता है. जो 5000 लोगों से काम करता है, 50,000 से काम कर सकता है, 500,000 से काम कर सकता है, उसका दृष्टिकोण अलग है. तो हमारा दृष्टिकोण कहां पे है? इसे दर्शन शास्त्र कहते हैं. द एबिलिटी टू सी द वर्ल्ड, देखने का एक तरीका, वर्ल्ड व्यू. This is the essence of Indian thought. So leader वो नहीं है जो यहां से वहां लेके जाए. वो एक definition है. It's a very popular definition. It is taught in all universities around the world. The leader will change the world. Leader तुमको ये युग से वो युग तक लेके जाएगा. उसके पीछे तुम चलते रहो. यहां पे वैसा नहीं है. Leader का definition है वो उसका दुनिया को देखने का तरीका अलग है जिसके वजह से बदलाव आता है. मेरे लिए केवल एक सिंपल है कि मैं जब लीडर को कैसे पहचानता हूं. जब मैं उसके सामने आता हूं, या वो पुरुष है या स्त्री है कुछ फर्क नहीं पड़ता है मुझे, लेकिन जब उनके सामने मैं आता हूं आई फील पावरफुल. मुझ में लगता है कि बहुत शक्ति आ गई. आई फील कॉन्फिडेंट. मुझे डर नहीं लगता. जब मैं कोई राजा के सामने जाता हूं, एंड राजा इज अ वर्ड आई यूज फॉर अ पॉलिटिशियन, फॉर अ ब्यूरोक्रैट, जिसी के सबके सभा होते हैं. आप उनके सभा में जाओ, उनके कैबिन में जाओ, उनके ऑफिस में जाओ, उनको मिलते समय क्या अनुभव होता है? अगर मुझे लगता है कि मैं उनसे छोटा हूं और वो मुझसे बड़े हैं, मतलब वो लीडर मेरे लिए नहीं है. क्योंकि वो मेरा उद्धार नहीं कर रहा है. वो मुझे नीचे दिखा रहा है. वो कह रहा है कि मैं बड़ा तू छोटा. वो लीडर नहीं हुई क्योंकि उसमें आत्मज्ञान नहीं है. वो अपने ही भय में अटका हुआ है इसलिए मुझे डरा रहा है. और जो डराता है वो राजा नहीं बन सकता. ये एक गुण है. दूसरा गुण, उसके वजह से लक्ष्मी आ रही है
या जा रही है, ये दूसरी बात है। श्रीमान शब्द हम इस्तेमाल करते हैं, श्रीमान श्रीमती, मतलब जो लक्ष्मी को आकर्षित कर सकता है, हु इज एबल टू अट्रैक्ट प्रॉस्पेरिटी। श्री वेदों में लक्ष्मी का नाम है, उसका मतलब है मांगल्य, पीस, प्रॉस्पेरिटी, हैप्पीनेस, पॉजिटिव एनर्जी। उसको अगर वो आकर्षित नहीं कर सकता तो वो राजा नहीं है। तो ये मेरे लिए दो ही पॉइंट्स हैं, मैं केवल ये दो चीज देखता हूं कि इसको देखने से, इसके सामने जब मैं आता हूं, डू आई फील कॉन्फिडेंट एंड हैप्पी एंड सेफ, और डू आई फील इनसिक्योर एंड नर्वस एंड फ्राइटेंड। बस ये एक ही डेफिनेशन से मुझे पता चलता है कि लीडर है कि नहीं है। दूसरा, उसके वातावरण में लक्ष्मी आ रही है जा रही है। Because you see, एक शब्द है संस्कृत में, the word, you know, in English everybody says the word chaos, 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 chaos has to be order. तो ये this, ये जो chaos to order, ये जो शब्द है, ये यूनानियों से आया है, it has come from Greeks, it is not an Indian idea. Chaos and order, मतलब यहां से वहां, पाश्चात्य method, यहां से वहां जो लेके जाता है, chaos to order. इंडियन सिस्टम में वो कॉन्सेप्ट नहीं है, वो कहेगा प्रकृति है और संस्कृति यहां पे है। प्रकृति को आप केओस नहीं बोलते, प्रकृति की नियम अलग है, संस्कृति के नियम अलग है। जो व्यक्ति प्रकृति से संस्कृति का निर्माण करता है वो राजा है। प्रकृति में, प्रकृति को आप केओस नहीं बोलते, नेचर इज नॉट केओटिक, नेचर इज हाईली ऑर्गेनाइज्ड। द डिफरेंस इन नेचर इज, प्रकृति में वो मनुष्य को इंपॉर्टेंस नहीं देता। जंगल में कोई भी प्राणी सब पशु है, सब पशु, नोबडी इज स्पेशल। संस्कृति में यू आर स्पेशल, ह्यूमन बींग्स आर स्पेशल, मनुष्य इज इंपॉर्टेंट। प्रकृति संस्कृति दोनों में ऑर्डर है, बट देर डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑर्डर। एक में आप केवल जंतु हो, संस्कृति में आप स्पेशल हो, यू आर नॉट जस्ट जंतु, आप मानव हो। तो दो अलग, एक दुनिया को देखने का दृष्टिकोण अलग है। तो ये पूछना है कि नीचे का आदमी जो पहाड़ के नीचे बैठा है वो संस्कृति देख रहा है या प्रकृति देख रहा है, और पहाड़ के ऊपर जो बैठा हुआ है वो संस्कृति देख रहा है या प्रकृति देख रहा है। ऋषि का मतलब क्या है, जो प्रकृति देखता है या संस्कृति देखता है, जो मनुष्य को देखता है या मनुष्य के भीतर बैठा हुआ पशु को देखता है। देखिए, ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो यंत्र है, ये भारतीय लीडरशिप का यंत्र है। ये बहुत अलग तरीका है दुनिया को देखने का। जब हम अराजकता की बात करते हैं, ये शब्द बहुत ही पावरफुल वर्ड है, वहां पे शब्द है अराजकता के बीच में आपको शब्द दिखाई देगा राजा। जहां राजा नहीं होता वहां अराजकता होता है। तो दिखने के लिए तो बहुत राजा दिखाई दे रहे हैं, फिर भी अराजकता कैसे है, मतलब राजा नहीं है, वो दिखावे के राजा है। मुकुट पहन के आप राजा नहीं बनते, सिंहासन के ऊपर बैठ के आप राजा नहीं बनते। तो ये कॉन्सेप्ट ऑफ राजा, अगर आप मनुस्मृति पढ़ें, कामशास्त्र पढ़ें, धर्मशास्त्र पढ़ें, सब जगह बोलेंगे कि राजा का निर्माण कहां से हुआ, राजा कहां से आए। अगर आप विनय पिटका पढ़े, जो भी बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स पढ़े, जैन पढ़े, स्क्रिप्चर्स पढ़े, सब जगह बोलेंगे राजा का निर्माण कहां से होता है, और कहेंगे कि राजा वो है जो प्रकृति से हमें संस्कृति के तरफ लेके जाता है। मतलब पशु को पुरुष बनाता है, पुरुष संस्कृत में ह्यूमंस, इट डजंट मीन मेल, मींस ह्यूमंस।
हमारे इंसानियत को जागृत करता है. दिस जर्नी इज द जर्नी ऑफ लीडरशिप. पशु हमेशा अन्न के पास जाता है. सो जब एक पशु को भूख लगती है तो अगर गाय को भूख लगती है तो वो चरने जाती है. अगर हिरण को भूख लगती है तो शी गोज टुवर्ड्स द पास्चर. शेर को भूख लगता है तो वो हंटिंग के लिए जाता है, शिकार के लिए जाता है. उसके लिए वो उसका जो भोजन है वही लक्ष्मी है. वो लक्ष्मी के पास जाता है. प्यास लगता है तो वो नदी के पास जाता है. मनुष्य केवल एक पशु है जो लक्ष्मी को अपने पास लाता है. तो पानी हमारे पास बॉटल से आता है, घड़े में आता है. हम जहां जाते हैं पानी को लेके जा सकते हैं. पानी हमारे पास आता है, अन्न हमारे पास आता है. मतलब संस्कृति का निर्माण होता है. हम अन्न के पास नहीं जाते, अन्न हमारे पास आती है. यह है संस्कृति का निर्माण. सो यू मूव फ्रॉम प्रकृति नेचर टू कल्चर. इन कल्चर यू आर एबल टू अट्रैक्ट रिसोर्सेस. दिस इज द फंडामेंटल अप्रोच. तो अगर आप देखो सिंगापुर, सिंगापुर इज अ वेरी फेमस सिटी, 50 साल पहले गरीबी में डूबा हुआ था. वहां पे जमीन नहीं है, देयर इज नो लैंड. सो यू कैनॉट हैव प्राइमरी इंडस्ट्रीज, यू कैनॉट हैव फार्मिंग, यू कांट हैव माइनिंग, यू कांट हैव एनिमल हस्बेंड्री. तो वहां के राजा ने कहा कि मैं यहां लक्ष्मी को कैसे लेके आऊं, क्योंकि उत्पादन नहीं हो सकता, फैक्ट्री नहीं कर सकता, सेकेंडरी इंडस्ट्री ऑल्सो वॉन्ट वर्क, एग्रीकल्चर आई कैन नॉट डू, मैन्युफैक्चरिंग आई कैन नॉट डू, व्हाट कैन आई डू, टर्शियरी इंडस्ट्री आई कैन ट्रेड, आई कैन फाइनेंस, बैंकिंग बिकम्स इंपॉर्टेंट, ट्रेड बिकम्स इंपॉर्टेंट. छोटे से राज्य में कैसे लाऊं लक्ष्मी को, ट्रेडर्स को. यहां पे बड़े बड़े महारथी बैठे हैं चारों तरफ, मलेशिया, इंडोनेशिया, इंडिया, चाइना, छोटी सी सिंगापुर. उन्होंने कहा पहले एयरपोर्ट को बनाओ. सिंगापुर इज बिल्ट ऑन सिंगापुर एयरलाइंस. क्योंकि अगर आपको बिजनेस करना है तो आना जाना तो पड़ेगा. हब बना दिया उसने. टुडे इट इज वन ऑफ द रिचेस्ट कंट्रीज इन द वर्ल्ड. वहां अराजकता नहीं है. वहां पे जो इमोशन, इट वॉज टोल्ड दैट व्हेन अ पर्सन लैंड्स इन सिंगापुर ही मस्ट फील सेफ. तो अगर आप लैंड करोगे तो रास्ता जैसे बनाया गया है, एवरीथिंग हैज टू गिव यू द फीलिंग ऑफ सिक्योरिटी. वन, और यहां पे हमेशा लक्ष्मी आनी चाहिए, जानी नहीं चाहिए. हमसे ज्यादा भारतीय परंपरा सिंगापुर ने सीख ली. प्रकृति से संस्कृति के तरफ चले, बट उसमें भी बहुत प्रॉब्लम्स हैं. दे आर नॉट फॉलोइंग द भारतीय परंपरा, दे आर फॉलोइंग द कन्फ्यूशियन मॉडल, द चाइनीज मॉडल. दैट्स अ डिफरेंट मॉडल. वो एक तीसरी परंपरा है, बहुत ही बड़ी परंपरा है. Taoism, Confucianism. Today China is following Confucianism very strictly. They have realized the power of Confucianism. लोक परंपरा से निर्मित हुई सरस्वती. कहीं दूर से आया है वो ठीक है, लेकिन लोक परंपरा का भी एक वैल्यू होता है. They have understood the value of Lakshmi. कि समाज को बनाने के लिए मांगल्य चाहिए. एंड मांगल्य का एक रूप है लक्ष्मी, दूसरा रूप है दुर्गा. लक्ष्मी गिव्स यू आपके भूख को मिटाता है, दुर्गा आपके भय को मिटाता है. अगर राज्य में भूख और भय है तो उस राज्य को हम कहेंगे अराजकता है. राजा ने अपना काम नहीं किया. And that applies at every level. अपनी कंपनी में देखिए, look at your small company, even if you have a shop with five people,
Are the five people in your company feeling prosperous and safe? Is your business attracting wealth? Is it churning wealth? Then you are doing a good job. जब आपको कोई मिलता है वो डरता नहीं है और उसे लगता है कि मैं कुछ कर सकता हूं. And he fails or succeeds, doesn't matter. He just feels, आपके पास आता है तो उसको positive energy आती है. And this is something that you have to check. Whenever you get to meet people who call themselves leaders, use this benchmark और आपको सच्चाई पता चला जाएगा. And this idea is repeatedly told in the Ramayana, in the Mahabharata. हमेशा हर जगह बताई जाती है. ये कहानियों के माध्यम से बताई जाती है. सो जैसे स्वर्ग के बारे में बताया गया है ना, हम लोग बोलते हैं कि मरने के बाद मुझे स्वर्ग जाना है. लेकिन स्वर्ग का वर्णन क्या है? स्वर्ग का वर्णन है जहां पे आपके पास एक पेड़ है जिसका नाम है कल्पतरु. जो चाहिए आपको मिल जाएगा. एक गाय है जिसका नाम है कामधेनु. जो चाहिए मिल जाएगा. अक्षय पात्र है वहां पे, हमेशा भरा रहेगा अन्न से. चिंतामणि है, हाथ में पकड़ लो जो चाहिए मिल जाएगा. तो स्वर्ग के जो राजा हैं इंद्र, उनके पास सब कुछ है, लक्ष्मी है. लेकिन इंद्र का कोई मंदिर नहीं बनाया गया है, इंद्र की पूजा कोई नहीं करता. लेकिन स्वर्ग का राजा है वो, देवों का राजा है वो, उसकी पूजा हम क्यों नहीं करते? इतनी बड़े स्वर्ग का राजा है, उसके पास सब कुछ है, अप्सराएं भी है, सोम रस भी है, गंधर्व भी है, मतलब ही इज ऑलवेज पार्टी, म्यूजिक, ड्रिंक, डांसिंग, सब कुछ है. That is the life, ना, पूरी जिंदगी उसी के लिए तो हम काम करते हैं कि रिलैक्स होना चाहिए, पूरा दिन कुछ नहीं करना चाहिए, एंजॉय करना चाहिए. स्वर्ग का वर्णन इज अ प्लेस ऑफ एंजॉयमेंट. लेकिन स्वर्ग का जो राजा है उसका कोई मंदिर नहीं बनाया जाता. इंद्र हमेशा, जब भी आप कहानी में देखोगे कहेंगे कि इंद्र का सिंहासन हमेशा डगमगाता है. बट उसके पास सब कुछ है. ही हैज एवरीथिंग बट ही इज इनसिक्योर. हैव यू मेट सच पीपल? आर यू वन ऑफ देम? कहानियों के माध्यम से देखो क्या बता रहे हैं. जिसके पास कल्पतरु है, जिसके पास कामधेनु है, जिसके पास चिंतामणि है, जिसके पास अक्षय पात्र है, वो भी भयभीत और असुरक्षित है. तो लोग जो पैसे के पीछे बोल रहे कि नहीं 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 आई वांट मोर मनी बाबा, उसके बाद भी तो इनसिक्योर ही रहेगा, तो टेंशन क्यों ले रहा है? अभी टेंशन है, उधर भी टेंशन रहेगा. क्यों भयभीत है? क्योंकि उसे लगता है कि लक्ष्मी भाग जाएगी, लक्ष्मी भाग जाएगी. वो डरता है. कितने लोगों से डरता है? कोई अगर कोई राजा यज्ञ करता है तो उसका घोड़ा चुरा लेता है, उसके यज्ञ को भंग करता है. क्योंकि उसे बताया गया है कि अगर वो दूसरा राजा तुझसे ज्यादा यज्ञ करेगा वो इंद्र बनेगा. तुम्हारी पत्नी तुमसे नहीं तुम्हारी पदवी से प्यार करती है. इंद्र तो आते जाते रहेंगे, इंद्राणी एक ही रहेगी. ना भयानक है ना? कि तुम्हारी जो अर्धांगिनी है वो आपसे प्यार करती है, कहते कि इफ आई फाइंड समवन बेटर, एंड सो यू आर ऑलवेज नर्वस. नो,
आप अच्छे हो, लेकिन कोई और बेहतरीन होता तो. असुरक्षता. कहानी से क्या बता रहे हैं? एक इंद्राणी लेकिन कई इंद्र. इंद्र तो आते जाते रहते हैं, लेकिन ये ज्ञान प्राप्त करने के बाद भी हमारे राजा को समझ लगता है कि हम हमेशा राजा रहेंगे. भारतीय राजा को हमेशा लगता है कि नहीं, राजा तो मैं हमेशा रहूंगा. कहानी के ऊपर कहानी के ऊपर कहानी बताया गया है कि सब जाता है. तुम्हारे पहले भी 1000 आए थे, तुम्हारे बाद भी 1000 आएंगे, लेकिन इंद्राणी बैठी रहेगी, हंसती रहेगी, आपकी खिल्ली उड़ाती रहेगी. देखिए, यू आर नॉट गुड, यू आर गुड नाउ. जो इंद्र है, ही इज ऑल्सो अफ्रेड कि अगर कोई हमेशा असुर आ गया. उसके पिताजी का वंश में एक असुर का जन्म होता है, तो वो युद्ध करने जाता है, देवासुर संग्राम होता है. उसके पिताजी को जाके बोलता है कि इस असुर को मार डालो, मार्केट में कंपटीशन आ गया है. कंपटीशन को कैसे डिस्ट्रॉय करते हैं? पॉलिसी चेंज करके, कि कोई कंपटीशन एंटर ही नहीं कर सके. मेनी इंडस्ट्रियलिस्ट डू दैट, राइट? All you have to do is control the government, tell the government change a policy and I should be fine. Asuron ko destroy karne ke liye Shivji hai, unke bacche hai, Vishnu hai, Devi hai. Asur ko marte rahenge aur Indra swarg mein virajman shanti se rahega. Aur Devi devta karte bhi rehte hai. Theek hai. Lekin unko bhi pata hai ki bhaiya koi dusra aayega. लक्ष्मी तो जरूर भागेगी. इंद्राणी इज ऑलवेज, इट्स लाइक गोइंग ऑन अ डेट एंड रियलाइजिंग दैट द गर्ल और बॉय इन फ्रंट ऑफ यू इज लुकिंग ओवर योर शोल्डर्स एंड ऑल्टरनेट पॉसिबिलिटीज. ये है इंद्र का जनिया. बहुत ऐसे राजा मिलेंगे आपको अपने एक्सपीरियंस में, चारों तरफ दिखाई देते हैं. एंड देन सबसे डेंजर कौन है फॉर इंद्र? सबसे डेंजर है उसके लिए जो तपस्वी है. वो आंखें बंद करते कहता है कि ना मुझे कल्पतरु चाहिए, ना मुझे कामधेनु चाहिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं केवल तप करता रहूंगा. बेसिकली ही इज अ कस्टमर हु डजंट वॉन्ट योर प्रोडक्ट. So imagine you have a business and one day the customers decide they don't want your product. Thup, business thup. Or they don't want your service. Nahin chahiye goods and service, aap jo bhi produce ko nahin chahiye. Then what do I do? Then I have to go to the Apsara department. Who is Apsara department? Marketing and sales. Discount do, deals do. So anybody who's in sales know, like Menaka ke jaise unko nachna padta hai. You have to keep dancing in front of the customer taki customer apni aankhe khol ke bolte theek hai tera service de do. To dar lagta hai ki ek din aisa aayega mera goods and services koi nahi khareedega. Sab khatam ho jayega. जहां जब तक लोगों में भूख रहेगी तब तक बाजार चलेगा. वेयर देर इज हंगर देर देर इज द मार्केट. ऑफकोर्स यू डोंट यूज द वर्ड भूख इन मैनेजमेंट, यू यूज द वर्ड डिमांड. वी यूज वर्ड्स लाइक मार्केटिंग. हिंदी में उसको बोलते हैं बाजारो. आई एम इन टू मार्केटिंग. मैं बाजारो. हमारे देश में बाजार को बुरा मानते हैं, तो लक्ष्मी क्यों आएगी? उनका जन्म तो बाजार में होता है. अनलेस दिस ट्रांजैक्शन देयर इज नो लक्ष्मी.
I spoke to one of the most senior, most economists in India. We were having dinner and I said, explain to me economics in one word. He said, transaction. Len den ki baat. Demand and supply. Buyers and sellers. Bazaar. Hamare parampara mein humne bazaar ko ganda maana. गई लक्ष्मी भाग के इंद्राणी है इंद्र तो मिल जाएंगे भारतीय इंद्र नहीं तो चाइनीज इंद्र ही सही इंद्राणी को इंद्र से प्रेम नहीं है इंद्र को इंद्राणी से प्रेम करना चाहिए ये कॉन्सेप्ट हम नहीं समझते यू हैव टू मेक योरसेल्फ वर्दी ऑफ लक्ष्मी If you don't understand bazaar, market, you won't get it. We won't understand it. Indra, ke paas sab kuch hai, he's so insecure. And he's wondering, ki, aray, hamesha attack ho raha hai, yaar, asur aa rahe hain. Raja yagya kar raha hai. Everywhere, tapasvi tap kar raha hai. Everybody is against me. Woh bhaibhit hai. Woh kehta hai, main kamdev ka janma karunga. सब जगह जाके सबके अंदर भूख डालेगा कामदेव का मतलब क्या है भूख के देवता क्योंकि जब कामदेव का तीर चलता है आपके अंदर भूख उत्पन्न होती है भूख मींस तृष्णा डिजायर हंगर In English, we don't like these words, hunger, trishna. We use nice English words like ambition. And if you don't like an ambitious man, you just call him greedy. Arth to wahi hai. He's an ambitious man, he's a greedy man. Same. Bhuka aadmi. Because जब तक भूख है तब तक मुझे भोग चाहिए भोग के लिए मैं बाजार जाता अगर भूख नहीं है तो भोग नहीं है भोग नहीं है तो बाजार नहीं है ये समझना is very important तो कामदेव जहां जा रहे हैं वहां तपस्वी हार रहे हैं एक तपस्वी दूसरा तपस्वी तीसरा तपस्वी they're all losing लास्ट में वो पहुंचता है कैलाश पर्वत में उसे एक ऐसा तपस्वी मिलता है जो आंखें उसको भूख ही नहीं लगती he is not hungry at all कैलाश पर्वत का वर्णन देखिए पत्थर का पहाड़ जो बर्फ से ढका हुआ है अभी इसका मतलब क्या है ऐसे ही बना दिया कोई पोएट ने कवि ने ऐसे लिख लिया व्यास जी ने कहा कि नहीं ऐसे आज मेरे को मूड है ठंडाई का या ये रूपक है इन अ कंट्री ऑफ फार्मर्स व्हाट इज ही ट्राइंग टू कम्युनिकेट दर्शन करो ठीक से जहां पत्थर की पहाड़ है जहां बर्फ है उसका मतलब है वहां वनस्पति नहीं होती वनस्पति जहां नहीं है वहां अन्न नहीं होता जहां अन्न नहीं होता वहां जीव नहीं हो सकता लेकिन शिव जी बैठे हैं वहां पे कैसे तो खाते क्या है शिव जी भूख लगेगी तो खाएंगे ना भूख तो लगती नहीं है तो आराम से बैठे वहां पे तो इंद्रलोक में अन्न का भंडार है कैलाश पर्वत में भूख ही नहीं है तो शिवजी स्वर्गलोक क्यों जाएंगे और इंद्र कैलाश पर्वत कभी नहीं जा सकता वो भूखा है कहानियों के माध्यम से वो क्या व्यक्त कर रहे हैं
What business are you in? Are you interested in increasing hunger? Are you supplying food? Or are you interested in outgrowing hunger? Bhookh ka vinash. Now you understood what Shiva means by destroyer. Vinash. Sambhar. Kiska sambhar? Bhookh ka sambhar. Kamantaka. Jo kamdev ka sambhar karta hai. अच्छा है ना, वेरी नाइस. काम को देव को संहार कर दिया, वेरी नाइस. मतलब भूख नहीं है, भूख नहीं मतलब भोग नहीं चाहिए, मतलब बाजार की कोई आवश्यकता नहीं है, लेन देन की आवश्यकता नहीं है. संस्कृति कहां से बनेगी, ना प्रकृति कैसे बनेगी. संहार, कैलाश पर्वत, हिमालय, दैट शुड बी द परफेक्ट वर्ल्ड. दुनिया नहीं बढ़ सकती ऐसे, सब लोग तपस्वी बन जाएंगे, हम सब तपस्वी बन जाएंगे. वेरी नाइस, नॉट प्रैक्टिकल. तो स्वर्ग या कैलाश, स्वर्ग या कैलाश, ये दो ऑप्शन दिया गया है. एक जगह पे लक्ष्मी बैठी हुई है, उसको पकड़ के लोग रखे हैं, उसके पीछे भाग रहे हैं, लेकिन भयभीत हैं कि चली जाएगी. She is slippery. तो insecurity है, peace नहीं है, शांति बिल्कुल नहीं है. समृद्धि है, शांति नहीं है. ना guarantee है, ना warranty है. इंद्राणी चंचला है, पता नहीं कब भागेगी. और दूसरे तरफ कैलाश पर्वत, जहां शांति है, समृद्धि नहीं है. शांति है, टेंशन ही नहीं है. कुछ होगा तो चोरी होगा. दुनिया ऐसे नहीं हो सकती, इंद्र डर जाता है. तो उस समय देवी आती है, द गॉडेस. पर्वत से पार्वती का जन्म होता है. वो शिव जी के पास बैठ के वो भी तप करने लगती है. आप तप कर रहे हो, मैं भी तप कर रही हूं. मिस्टर तप, मिस तप. हजार साल बीत जाते हैं, वो तप कर रही है, वो तप कर रहे हैं, वो तप. नोबडी इज लाइक गोइंग ऑन अ डेट एंड नोबडी इज लुकिंग एट ईच अदर, व्हिच हैपेंस नाउअडेज बिकॉज ऑफ व्हाट्सएप. तो कुछ समय बाद शिवजी जाके उनको बोलते हैं कि अच्छा मामला क्या है, व्हाट डू यू वांट. ही सेज नहीं, मेरे भूख ही नहीं, आई डोंट वांट एनीथिंग. सो व्हाई यू सिटिंग ओवर हियर, आई एम डूइंग व्हाट यू आर डूइंग. आप तप कर रहे हो, मैं भी तप कर रही हूँ, टेंशन क्या है. शिवजी रियलाइजेस, वो कुछ बताना चाहती है. मैं कुछ सुन नहीं रहा जो वो बता रही है. क्या बता रही है? शी सेज, आपकी तो भूख मिट गई. शी टेल्स हिम समथिंग कि तो भूख मिट गई, लेकिन मैं कुछ बताना चाहती हूं. तो उनके कानों में कुछ बताती है. शिवजी कहते हैं, दैट्स अ वेरी गुड आइडिया. तो सर चलिए, इफ यू थिंक इट इज अ गुड आइडिया, पहाड़ से नीचे आइए, मुझसे शादी कीजिए, गृहस्थी कीजिए, बच्चे पैदा कीजिए. शिवजी कहते हैं, नो प्रॉब्लम, कर देते हैं. तो आ जाते हैं शिवजी की बारात, बैल के ऊपर बैठ के, नागों से सजे, भूत प्रेत के बारात के साथ आ जाते हैं शादी करने के लिए. मैडम कहती है, ऐसे नहीं, श्रृंगार कीजिए, अगर शादी करना है तो श्रृंगार कीजिए. मेरे भोग आप बनना है तो श्रृंगार कीजिए. प्रकृति को संस्कृति में बदलना पड़ेगा. और शिवजी वहां पे श्रृंगार करते हैं, सुंदर बन जाते हैं, सोम सुंदर. द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ विभूतिनाथ टू सोम सुंदर. जो भस्म से लेपा हुआ है वो चंदन डाल के शादी के लिए तैयार होता है.
He is an expert now in music and dance. He sings and he dances. He's cultured. और शिवजी की शादी होती है. उसके बाद काशी में वो विश्वनाथ बनते हैं. उनके बच्चे होते हैं. And when you see the image, अगर आप ठीक से शिवजी के फैमिली के फोटोग्राफ देखें, आपने फैमिली फोटो देखा होगा उनका. पति पत्नी और दो बच्चे. Everybody has their own vehicle. शिवजी का नंदी बैल है, देवी के शेर है, गणेश जी का चूहा है, कार्तिकेय का मोर है. दर्शन ठीक से कीजिए और बच्चे के तरह प्रश्न पूछिए. सो मम्मी मम्मी, वो नंदी बैल खाता क्या है कैलाश पर्वत में? वहां तो कुछ नहीं है, भूख नहीं लगता. और वो टाइगर अंकल है ना, टाइगर अंकल, वो बैल को नहीं खाते हैं, खाना चाहिए ना. Isn't it a basic question? So the Marathi mother will say, Gappa bas. Jasta bolu nahi. Child stays dumb. And the parents wonder, why is the child so stupid? Because he's not asked, he's asking very fundamental questions which should provoke inquiry. Inquiry in Sanskrit is called mimamsa. Mimamsa. Vedanta is mimamsa, inquiry. Inquiry into the picture. Shiv ke gale mein nag hai. Usi nag jisse Nagpur ka naam laga hai. Nag. Nag khata kya hai? Chuha. Chuha kidhar hai? Ganpati ke paas. नाग को खाता कौन है? मोर. मोर किधर है? कार्तिकेय के पास. समथिंग इज फनी इन द पिक्चर, नो? इट्स अ फूड चेन. कौन किसको खाता है? Somebody say, I could hear somebody say happy family. Yes, a family which is never hungry. Have you found such a family? Where there are no expectations of each other? Expectations is bhook, na? Imagine a husband not having expectations of wife and a wife having no expectations of husband. That's not a marriage. That's cohabitation. Parents look at the child, I have no expectations of you. Child says, I have no expectations of you. We have no expectations of anything. Kaun jhoot bol raha hai? Life is about expected. जब भूख नहीं वहां जीव कहां होगा. But this photograph is showing you what is कैलास पर्वत. किसी को भूख नहीं लगता. But फिर शिवजी ने शादी क्यों की? बच्चे क्यों पैदा किए? अगर भूख नहीं है तो भोग की दुनिया में आप कैसे आ गए? कैलाश से काशी क्यों आए? देवी ने उनके कान में बताया क्या? उन्होंने केवल एक चीज बताया, शिवजी आपकी तो भूख मिट गई, दूसरों के भूख के बारे में क्या? सामने वाले को नहीं खिलाओगे? आप किसके बारे में सोच रहे हो? इंद्र केवल अपने भूख के बारे में सोचता है. उसका मंदिर मैं क्यों बनाऊं? आपको भूख नहीं लगती तो लोगों ने आपकी मंदिर बना दी, लेकिन आपको दूसरों के भूख के बारे में समझ ही नहीं है. वैल्यू क्या? आपके और पत्थर में फर्क क्या? पत्थर को भी भूख नहीं लगती, आपको भी भूख नहीं लगती, फर्क क्या? तो भगवान का मतलब क्या है? जो
जो अपने भूख के बारे में सोचता है वो तो भगवान नहीं है। जिसको भूख नहीं लगती और दूसरों के भूख की चिंता भी नहीं है, हम उसको क्या बोलेंगे? हमें वो चाहिए दुनिया में जो मेरे भूख के बारे में सोचे, उसी को हम यजमान बोलते हैं। जो मेरे भूख के बारे में सोचे, कौन किसके भूख के बारे में सोच रहा है? और इससे शिवजी को ज्ञान आता है। ये शिव शक्ति संवाद है। जहां पे शिवजी को वो ज्ञान मिलता है कि शिव को शंकर बनना पड़ेगा, तो मंदिर में हम शिव की पूजा नहीं करते, हम शंकर की पूजा करते हैं। हमेशा शिवजी के बगल में उनकी पत्नी विराजमान रहेगी, उनके बच्चे विराजमान रहेंगे। टू रिमाइंड द वर्ल्ड ऑफ गृहस्थ जीवन, ऑफ बाजार, ऑफ लेन देन, ऑफ गिव एंड टेक। फॉर अ लीडर इज नॉट समवन हु इज सैटिस्फाइंग हिज हंगर, he's someone who is satisfying other people's hunger. Svajiva nahi parajiva, parajiva se hi param atma ka nirman hota hai. Ye hai journey. Aur kitne parajiva hai? Anant hai. And therefore you suddenly see Vaikunth ka nirman hone lagta hai. जब आप वैकुंठ की बात करते हो, यू हैव अ डिफरेंट कॉन्सेप्ट इमर्जिंग। विष्णु अवतरित होते हैं। अवतरित का मतलब क्या है? फ्रॉम कमिंग डाउन फ्रॉम द हेवेंस टू अर्थ। राम का रूप लेते हैं, कृष्ण का रूप लेते हैं। किसके भोग मिटाने के लिए इज द क्वेश्चन टू आस्क। अपनी भूख मिटाने के लिए कि दूसरों की भूख मिटाने के लिए? अवतार लेना किसके भूख के लिए? एंड दैट इज द मीनिंग ऑफ वैकुंठ, वेर इट इज नॉट आई हु एम इंटरेस्टेड इन माय हंगर। मैं लक्ष्मी नहीं चाहता, मैं लक्ष्मी आपको देना चाहता हूं। आई वॉन्ट टू क्रिएट एन इको सिस्टम वे लक्ष्मी कैन कम टू यू। तो मैं बाजार का निर्माण करता हूं, बिकॉज डिमांड है, मैं सप्लाई दे रहा हूं। और जब सप्लाई होता है तो डिमांड आता है, डिमांड के साथ कस्टमर आता है, कस्टमर के साथ लक्ष्मी आती है, लक्ष्मी विष्णु के तरफ आती है, इसलिए विष्णु का नाम है लक्ष्मी वल्लभ। हम लोग आरती में बोलते हैं ना, राई चा वल्लभ। This is the meaning of the word. Who is desirable? Lakshmi finds him attractive. Uske paas jaane mein maja aata hai. Indra ke paas jaana maja nahi aata. Asurakshit hai. She is therefore looking at other Indras. Vishnu ko dekho. Aur Vishnu kehta hai ki nahi, mujhe Lakshmi mein interest nahi hai. I love she comes so that she can go. चंचला है, उसको भी अच्छा लगता है।